वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। फ्रेंड, आज मैं आपके लिए एक इंटेक्स का एलईडी टीवी लेकर आया हूं। इस टीवी के अंदर प्रॉब्लम ये है कि ये बिल्कुल डेड है, नहीं चल रहा है। तो आज आपको इस वीडियो में मैं सिखाऊंगा कि एक डेड एलसीडी या एलईडी टीवी को किस तरीके से चेक किया जाए कि वह बिल्कुल ठीक हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसको चेक करने की शुरुआत हम इसकी पावर सप्लाई से करेंगे, जो कि दो भागों में डिवाइडेड रहती है। एक इसका कोल्ड रीजन होता है और एक इसका हॉट रीजन होता है। तो हम सबसे पहले इसके हॉट रीजन को चेक करेंगे। हॉट रीजन में कुछ क्रिटिकल कंपोनेंट्स लगे होते हैं जिनके खराब होने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है, जैसे कि रेक्टिफायर डायोड, फिल्टर कैपेसिटर, वीडीआर, मॉसफेट। ये सभी कंपोनेंट ऐसे हैं जो जल्दी से खराब हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम इन्हीं कंपोनेंट्स के ऊपर फोकस करेंगे और इन्हीं को चेक करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले इसकी 220 वोल्टेज इनपुट चेक करते हैं और मल्टीमीटर से चेक करने पर यह पता चल रहा है कि 220 वोल्टेज इनपुट इसके अंदर सही तरीके से आ रही है। लेकिन जैसे ही इसके रेक्टिफायर डायोड पर वोल्टेज चेक की तो देखिए यहाँ पर कोई वोल्टेज शो नहीं हो रही है इसके रेक्टिफायर डायोड पर। और ये फिल्टर कैपेसिटर लगा हुआ है, ये लंबा सा ब्लैक सा, और इस पर चेक करके देखा तो इस पर हमें डीसी वोल्टेज मिलेगी। तो इस पर जैसे ही हमने चेक किया तो यहाँ पर भी कोई वोल्टेज शो नहीं हो रही है। तो इसका मतलब फ्रेंड ये है कि इससे पहले के सर्किट जो कॉइल लगी हुई है, एक कैपेसिटर लगा हुआ है, वीडीआर लगा हुआ है, मॉसफेट, इनके अंदर कहीं पे कुछ प्रॉब्लम है। अब हम उसी को चेक करना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड, हम एक बार कॉन्टिन्यूटी को मेजर कर लेते हैं कि वोल्टेज कहाँ तक जा रही है। इसके लिए एक पिन पर को आप 220 वोल्टेज की पिन पर कनेक्ट कर दें और दूसरी पिन से हम सभी कंपोनेंट्स पर चेक करना स्टार्ट करेंगे। और ये देखिए हमारा मल्टीमीटर सभी कंपोनेंट्स पर बीप की आवाज़ दे रहा है, जो यह बस सिद्ध कर रहा है कि जो लाइन चल रही है ऊपर से नीचे तक, इसमें जो कंपोनेंट लगे हुए हैं सब पर 220 वोल्टेज जा रही है। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर एक रजिस्टर लगा हुआ है जो कि कोई भी कंटिन्यूटी शो नहीं कर रहा है। तो ये रजिस्टर हमारा खराब हो चुका है, ओपन हो चुका है। तो इसको हमें चेंज करना होगा। यह एक मॉसफेट लगा हुआ है जो कि चेक करने पर दोनों तरफ से शॉर्ट बता रहा है। तो हो सकता है कि यह मॉसफेट खराब हो, लेकिन हम श्योर नहीं है क्योंकि सर्किट में लगा हुआ है। इसको सही तरीके से चेक करने के लिए इसको बाहर निकालना पड़ेगा। ये देखिए मल्टीमीटर लगातार बीप की आवाज़ शो कर रहा है, तो इसको हमें बाहर निकालना पड़ेगा और उसके बाद फिर हम श्योर हो पाएंगे कि ये मॉसफेट वाकई में सही है या ख़राब है। और देखिए फ्रेंड, मॉसफेट को हम बाहर निकाल चुके हैं और यह मॉसफेट ये देखिए बिल्कुल सही रीडिंग दे रहा है। जब ये सर्किट के अंदर था तो ये शॉर्ट बता रहा था, लेकिन बाहर निकालने पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। मॉसफेट बिल्कुल ठीक है। तो हम दोबारा से इसको सर्किट में लगा देते हैं और जो रजिस्टर ख़राब था केवल उसको चेंज कर देते हैं।
तो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल से जुड़ रहना चाहते हैं और इस तरह कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर और मैसेज पर सीखना चाहते हैं, फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करना, फेसबुक पेज को लाइक करना और इंस्टाग्राम पर हमको फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।